आज के मेडिसिन ब्लॉग में हम एक टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है कॉफ, जिसे हिंदी में बोला जाता है खांसी। ठीक है। ये मैं पढ़ा रहा हूँ चिकित्सा गाइड, जैसे कि आप सभी को पता होगा। दिस इज़ द चिकित्सा गाइड। ठीक है, यहाँ पर लिखा है। तो चिकित्सा गाइड बुक से मैं पढ़ रहा हूँ। ठीक है। कफ गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होता है। यह अपने आप में कोई डिजीज ना हो करके दूसरी डिजीज का सिम्टम होता है। मतलब कफ इज़ नॉट ए डिजीज। ठीक है, कफ इज ए सिम्टम। करेक्ट। दूसरे डिजीज के कारण ये जनरली होता है। तो जब आपके गले में या लंग्स में कोई इन्फेक्शन होता है, इसी के कारण आमतौर पर आपको कफ होता है। ना इसका कारण क्या है? इसका कारण है टॉन्सिलाइटिस, जिसे हिंदी में बोला जाता है गिल्टियों में सूजन, स्ट्रेप थ्रोट मतलब खराब गला, कॉमन कोल्ड मतलब सर्दी जुकाम, लैरिंजिटिस मतलब स्वर यंत्र प्रदाह, वायरल इन्फेक्शन जैसे कि आपका चिकन पॉक्स हो गया, मेजल्स हो गया, मोनोन्यूक्लियोसिस हो गया, हुपिंग कॉफ में जिसको आपको बोला जाता है काली खांसी, कुकर खांसी। ठीक है, हुपिंग कॉफ को बोला जाता है काली खांसी या कुकर खांसी। एलर्जी, अस्थमा जिसे आप दमा बोलते हो, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस मतलब पुराना श्वसनी शोथ, ट्यूबरकुलोसिस जिसे बोला जाता है क्षय रोग। ठीक है। तो इसका टाइप क्या है? खांसी आमतौर पर 3 प्रकार के होता है। जो कफ होता है उसे खांसी बोला जाता है। तो खांसी 3 प्रकार का होता है। एक होता है ड्राई कफ, एक होता है मॉइस्ट कफ, एक होता है हुपिंग कफ्स। इसे हुपिंग कफ को बोला जाता है काली खांसी या कुकर खांसी, दौरा के रूप में जाने वाले खांसी। देन ड्राई कफ। ठीक है, पहले हम देखेंगे ड्राई कफ क्या होता है। गर्म वस्तुओं का काफ़ी अधिक यूज करना तथा असावधानी के कारण लंग्स में कफ उत्पन्न होकर के सूख जाता है। इस प्रकार की खांसी में स्पुटम नहीं आता है, अथवा बहुत खांसने पर थोड़ा सा म्यूकस बाहर निकलता है। इसमें पेशेंट की चेस्ट में कंजेशन होती है। ठीक है। इसमें लंग्स के दोनों स्तर कहीं कहीं चिपक जाते हैं तथा साथ ही हेडेक रहता है। इस प्रकार की कफ में साए साए की वॉइस सुनाई देती है ना। इसमें खांसी बार बार उठती है। खांसते वक्त काफ़ी पेन भी होता है ना। मॉइस्ट कफ। इस प्रकार की खांसी में स्पुटम आराम से और अधिक मात्रा में बाहर निकलता है। आमतौर पर 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद 1-2 दिन ड्राई कफ होगा। उसके बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम के म्यूकस मेम्ब्रेन में सेंसिटिविटी हो जाती है, जिससे म्यूकस ज़्यादा निकलता है। देन हुपिंग कफ। हुपिंग कफ एक इन्फेक्टियस डिजीज है। यह कम्युनिकेबल है, जिसमें खांसते वक्त कफ आता है तथा सांस लेते वक्त हुप की आवाज़ सुनाई देती है। नाउ इंस्ट्रक्शन क्या है? कफ के वास्तविक कारणों को पता लगा करके ही ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। पेशेंट को बेड रेस्ट करना चाहिए। पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहलिज्म नहीं करनी चाहिए। स्पाइसी तथा फ्राइड फूड नहीं खाने चाहिए। पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए। ना इसका ट्रीटमेंट क्या है? अगर हम ड्राई कफ की बात करें तो ड्राई कफ में सिरप एस्कोरिल डी दिया जाता है, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड होता है, फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड होता है, क्लोरफेनिरामिन मालिएट होता है। 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम। 1 चम्मच कितना होता है? 5 ml होता है।
तो 5 ml सुबह दोपहर शाम, हालांकि आजकल के 10 ml देने लगे हैं, ठीक है। तो 1 चम्मच नहीं 2 टीस्पूनफुल आजकल के दिया जा रहा है। अगर आप एस्कोरिल डी नहीं दोगे, डी फॉर ड्राई, तो इजीली याद रहेगा सिरप ग्रिलिंग टस। हमेशा देखो ड्राई कॉफ में कौन कौन सा मतलब चीज़ें रहता है, आप उसके बारे में जनरली देखो। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन ड्राई कॉफ में आपका आ जाएगा, फिनाइलेफ्रिन आपका आ रहा है, क्लोरफेनिरामिन मालिएट आ रहा है, मतलब एंटी एलर्जिक ड्रग जितने भी आ रहा है। और क्या क्या आएगा, गुआफेनिजिन आएगा, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन आएगा, हाइड्रोब्रोमाइड, अमोनियम क्लोराइड आ रहा है, क्लोरफेनिरामिन आ रहा है। 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम को। सिरप ग्रिलिंग टसेल जिसमें आपका लेवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजोएट, ठीक है। सिरप ग्रिलिंग टस एल जिसमें लेवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजोएट होता है। 1 टेबलस्पून सुबह दोपहर शाम। तो इसमें जनरली 1 टेबलस्पून कहने का मतलब होता है 15 ml, ठीक है। 1 टीस्पून मतलब कितना 5 ml, 2 टीस्पून कितना हो जाएगा 10 ml, ऐसे करके होता है, ठीक है। नाउ लेकिन अगर मॉइस्ट कॉफ हो तो मॉइस्ट कॉफ में सिर्फ ग्रिलिंग टस BM दिया जाता है, जिसमें आपका टॉर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड आपका ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। और अगर ये नहीं मिलेगा तो फिर टैबलेट ग्रिलिंग टस BM आपको देना पड़ेगा, जिसमें वही टॉर्ब्यूटालिन सल्फेट जो यहाँ था वही यहाँ पर है, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड यहाँ भी था, यहाँ भी ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है। 1 गोली सुबह दोपहर शाम को आप दे सकते हो। नहीं तो आपको अगर ये नहीं मिलेगा तो सिरप चेस्टन प्लस करके एक सिरप आता है, जिसमें गुआफेनिजिन, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, टॉर्ब्यूटालिन होता है, ठीक है। ये भी आपका 10 ml दिन में 3 बार आप दे सकते हो। अगर हुपिंग कफ हो तो उसके लिए सिरप ग्रिलिंग टस CD जिसमें आपका कोडिन फॉस्फेट एंड क्लोरफेनिरामिन मालिएट होता है। इसके साथ एंटीबायोटिक के तौर पर आप दे सकते हो कैप्सूल नोवामॉक्स 500, कैप्सूल नोवामॉक्स 500। इसमें अमोक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट होता है। 1 कैप्सूल सुबह शाम 5 दिन तक, 1 कैप्सूल सुबह शाम, 1 कैप्सूल आपको देना पड़ेगा दिन में 2 बार एंड 5 दिन के लिए टोटली ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। अगर ये नहीं मिलेगा तो टैबलेट एल्टोसिन 500, इसमें एरिथ्रोमाइसिन एस्ट्रोलेट होता है। 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक, 1 टैबलेट दिन में 2 बार 5 दिन तक। अगर ये नहीं तो टैबलेट लेवोफ्लक्स 500, इसमें लेवोफ्लॉक्सासिन 500 mg होता है। 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक, वही सेम कहानी है, दिन में 2 बार 5 दिन तक। अगर ये नहीं मिलेगा तो टैबलेट ओडिरक्स 300, टैबलेट ओडिरक्स 300 में रोक्सीथ्रोमाइसिन होता है, रोक्सीथ्रोमाइसिन होता है। रोजाना 1 गोली 5 दिन तक, तो 1 टैबलेट OD 5 दिन तक, ठीक है। टैबलेट ओडिरक्स जिसमें रोक्सीथ्रोमाइसिन होता है, रोजाना 1 गोली आपको खाना पड़ेगा 5 दिन तक, टोटल ड्यूरेशन इज 5 डेज। उसके बाद अच्छी बात है, अगर सर्दी मतलब कोल्ड या फिर बॉडी में पेन हो रहा है तथा फीवर भी हो रहा है, तो उस केस में टैबलेट सॉल्विन कोल्ड आपको दिया जाता है, जिसमें पैरासीटामोल आपका 500 mg होता है, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड होता है, क्लोरफेनिरामिन 2 mg होता है। 1 गोली सुबह शाम दी जा सकती है, ठीक है। 1 टैबलेट दिन में 2 बार। लेकिन अगर कफ ज़्यादा सीवियर हो तो कंट्रोल नहीं हो तो उस केस में आपको इंजेक्शन मोनोसेफ 1 ग्राम दिया जाता है, जिसमें आपका सेफ्ट्रिएक्सन होता है सिरा मार्ग से,
धीरे धीरे दिया जाना चाहिए, सुबह शाम, मतलब दिन में आप इसे 2 बार दोगे। उपयुक्त सभी प्रकार के उपचार करने के बाद भी अगर आराम न मिले तो निम्न इन्वेस्टिगेशन करवाना चाहिए, जैसे कि स्पुटम, AFB एंड कल्चर, ब्लड शुगर, HIV टेस्ट, एक्सरे, हेमोग्लोबिन का परसेंटेज, WBC, एरिथ्रोसाइटिक सेडिमेंटेशन रेट। सो ये सारे टेस्ट को आपको करना चाहिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और एक वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स फॉर वॉचिंग।